अरे दादी ये लो, नरक से मरा हुआ दादू का फोन आया है, बोला है आपसे बात करनी है। हाँ हेलो, क्या हुआ बुड्ढे? अरे जाने मन कैसे हो? अच्छा सुनो, मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है, रामू को कुछ पैसे की जरूरत है, दे देना। पर मेरे पास कोई पैसे नहीं है, कहाँ से दूं? अरे भाग्यवान, हमारा एक ही तो पोता है, अगर नहीं दोगी पैसा तो मेरी आत्मा को शांति नहीं मिलेगा। तेरी आत्मा को मैं शांति देता हूँ नालायक। अरे बाप रे दोस्तों, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना।